नमस्कार, सत श्री अकाल जी। मैं रामा मंडी की रहने वाली, नाम मेरा सुरिंदर कौर है ते SK स्कूल के नाल दुकान है राजकमल की। मैं बीमार सी, मेरे ना नक की हड्डी वध गई सी। मैं बहुत डॉक्टर को गई हाँ, मैंने ऑपरेशन दसिया भी माता तेरा ऑपरेशन होना है। मैं डरदी नहीं सी कराउंदी। फिर मैं राजकमल को आई हाँ, मैं कहा राजकमल भी मेरे साह नहीं होना, मेरी हालत खराब सी। राजकमल को आई, कहना माता फिक्र ना कर भी आ दवाई आ नक च पा ला। नक ही दसिया मैंने 1 महीना नाले दवाई खाधी आ और नक च मैं पाई। फर्क तो मैनू हफ्ते पैन लग पिया ते ऐन ठीक मैं महीने ऐन हो गई हाँ। हुण मैं उही हाँ, ना मैं नक ना मैं ऑपरेशन कराया ना कुछ नहीं, दवाई खाधी 1 महीना तो मैं बिल्कुल ठीक आ। तुसीं जिहड़ी नक की हड्डी आ भैनों भरावो, तुसीं इत्थे राजकमल को आ जाओ। SK स्कूल के नाल दुकान आ ते तुसीं इत्थों तुसीं दवाई लवो, दवाई लैके अपना नक ठीक करावो, बिल्कुल ठीक हो जाओगे। ते दवाई ठीक ना खा लो।